Hi everyone. So today we are going to study English Reader of Class 1, Chapter 2, at the seashore. Okay, so let's begin. It is Sunday today. Viola is very happy. She is going on a picnic. She is getting ready for the picnic. तो क्या था, वो संडे का दिन था, ठीक है. इट इज़ संडे टुडे. वायोला इज़ वेरी हैप्पी. वायोला जो एक लड़की थी वो बहुत खुश थी. शी इज़ गोइंग ऑन अ पिकनिक. वो पिकनिक पर जा रही थी. शी इज़ गेटिंग रेडी फॉर द पिकनिक. पिकनिक के लिए वो रेडी हो रही थी. सारा सामान वगैरह पैक कर रही थी, ठीक है. एज यू कैन सी इन द पिक्चर. नाउ वायोला इज़ एट द बस स्टॉप. वायोला अब बस स्टॉप पर थी. Her parents are standing beside her. और उनके पेरेंट्स भी उसके साथ खड़े थे. A bus is coming. बस आ रही थी. Viola and her parents are getting into the bus. Viola और उनके पेरेंट्स बस में एंटर कर रहे थे. The bus is going to गोवा. बस कहाँ जा रही थी? गोवा जा रही थी. Viola and her parents are sitting by the seashore. Viola और उनके पेरेंट्स कहाँ पर बैठे हुए थे? कहाँ पर बैठने जा रहे थे? बाय द सी शॉ में, ठीक है. मैरी, जो एंड टॉम आर ऑल्सो कमिंग विद देयर पेरेंट्स. मैरी, जो और टॉम भी अपने पेरेंट्स के साथ आ रहे थे. दे आर वायलास फ्रेंड्स. वो लोग वायला के फ्रेंड्स थे. दे आर लाफिंग. वो लोग हंस रहे थे. मिसेस विलियम्स इज प्रिपेयरिंग टी. मिसेस विलियम जो थी वो टी प्रिपेयर कर रही थी. मिसेस रावला इज डिस्ट्रीब्यूटिंग बिस्किट्स. और जो मिसेस रावला थी वो बिस्किट्स बांट रही थी. किसे बांट रही थी? अमंग द चिल्ड्रंस, बच्चों को. डेविड इज हेल्पिंग. और डेविड हेल्प कर रहे थे, ठीक है. टॉम इज प्लेइंग ऑन हिज गिटार. टॉम क्या कर रहा था? गिटार प्ले कर रहा था. वायला एंड मैरी आर डांसिंग. वायला और मैरी डांस कर रही थी. जो इज सिंगिंग अ सॉन्ग. जो क्या कर रहा था? गाना गा रहा था. दे आर वेरी हैप्पी. और सभी बहुत खुश थे. मिसेस विलियम्स एंड मिसेस रावला आर कुकिंग फूड. और फिर मिसेस विलियम्स एंड मिसेस रावला खाना बना रहे थे. डेविड इज रीडिंग द न्यूज़पेपर. डेविड क्या कर रहे थे? न्यूज़पेपर रीड कर रहे थे. द चिल्ड्रन आर प्लेइंग अमिड द वेव्स. और चिल्ड्रन क्या कर रहे थे? पानी के जो वेव्स निकलते हैं ना, वेव्स आते हैं बड़े बड़े, वहाँ पे वो खेल रहे थे, ठीक है. द सन इज सेटिंग. और सनसेट हो रहा था, ठीक है. यानी सूरज डूब रहा था. द बर्ड्स आर प्लेइंग टूवर्ड्स देयर नेस्ट. और जो बर्ड्स थे अपने नेस्ट के पास, फ्लाइंग टूवर्ड्स देयर नेस्ट, उड़ रहे थे, ठीक है, अपने घोंसले के पास. द चिल्ड्रन आर रिटर्निंग विद देयर पेरेंट्स. और फिर वो लोग पिकनिक सभी को मना लिए थे और सभी अपने पेरेंट्स के साथ रिटर्न कर रहे थे, ठीक है. ओके, सो दिस वाज द होल चैप्टर of chapter 2 at the seashore. I hope you all liked it and also understood it very well. If you do so, please give it a like and do subscribe to my channel for more videos. Thank you. Bye bye.